हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आज के इस वीडियो में आप लोग जानोगे विड एनिमल्स के बारे में। हिंदी और इंग्लिश में इसे क्या कहते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। ये कौन सा जानवर है? बाघ। बाघ को इंग्लिश में टाइगर कहते हैं। ये कौन सा जानवर है? शेर। शेर को इंग्लिश में लॉयन कहते हैं। ये कौन सा जानवर है? जिराफ। जिराफ को इंग्लिश में जिराफ कहते हैं। ये कौन सा जानवर है? ज़ेब्रा। ये कौन सा जानवर है? पांडा। पांडा को इंग्लिश में पांडा कहते हैं। ये कौन सा जानवर है? हिरन। हिरन। हिरन को इंग्लिश में डियर कहते हैं। ये कौन सा जानवर है? ऊदबिलाव। ऊदबिलाव को इंग्लिश में ऑटर कहते हैं। ये कौन सा जानवर है? नेवला। नेवला को इंग्लिश में मंगूस कहते हैं। ये कौन सा जानवर है? लकड़बग्घा। लकड़बग्घा को इंग्लिश में हाइएना कहते हैं। ये कौन सा जानवर है? जंगली बिल्ली। जंगली बिल्ली को इंग्लिश में विड कैट कहते हैं। अगला जानवर है बंदर। बंदर को इंग्लिश में मंकी कहते हैं। अगला जानवर है भैंस। भैंस को इंग्लिश में बुफेलो कहते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और हमारे अगले वीडियो के साथ बने रहिए। धन्यवाद। बाय बाय।